जब फागुन रंग झमकते हों तब देख बहारें होली की, और दफ के शोर खड़कते हों तब देख बहारें होली की। परियों के रंग दमकते हों तब देख बहारें होली की। खुम शीशे जाम छलकते हों तब देख बहारें होली की, और महबूब नशे में छकते हों तब देख बहारें होली की। नज़ीर अकबराबादी के होली पर लिखी इस कविता में शब्दों के कई रंग दिखते हैं। शब्दों के रंग और मस्ती के रंग भरपूर छलक रहे हैं। तो इसी होली में के बहाने हम शब्दों का रंग देखते हैं। मस्ती से जो दोस्ती होती है उसके कुछ रंग देखते हैं। शब्दों में शरारत भी है और नटखटपन भी है। तो इस होली में होली की कविता के बहाने हम हिंदी के भी कुछ शब्द सीखेंगे, उर्दू के भी सीखेंगे और इंग्लिश के भी कुछ शब्द सीखेंगे। तो आइए पिछले एक एपिसोड के बाद ये इंग्लिश में होली को लेकर एक दूसरा एपिसोड है। जैसे पिचकारी को हम स्क्वेटर भी या वाटर गन बोलते हैं, स्क्वेटर भी बोलते हैं, SQUIRTER। तो स्क्वेटर मतलब पिचकारी और स्क्वर्ट मतलब पिचकारी मारना। SQUIRT, स्क्वर्ट मतलब पिचकारी मारना, किसी के ऊपर पिचकारी से रंग डालना। और पक्का रंग को क्या कहते हैं? सॉलिड कलर या स्ट्रॉन्ग कलर। तो आइए कुछ और कविताएं देखते हैं। मुहैया सब है अब असबाब होली, मुहैया सब है अब असबाब होली, उठा यारों भरो रंगों से झोली। शेख जहूरुद्दीन हातिम की ये दो पंक्तियां हैं जिसमें वो कहते हैं कि मुहैया सब है अब असबाब होली, मतलब होली के जो सामान हैं, रंगों, पिचकारी, गुलाल, सब मुहैया हैं। अब तो यारों भरो रंगों से झोली, अब झोली से रंग भरो और चलो होली खेलते हैं। तो ये एक और शब्द मैंने बताए। और जो नज़ीर अकबराबादी के मैंने उनकी जो कविता पढ़ी थी उसमें जो एक खूम शीश जाम है, तो खूम का अर्थ होता है मटका या घड़ा। और दफ, जब वो कहते हैं कि दफ से शोर खड़कते हो, तो दफ का एक वाद्य यंत्र होता है जो ड्रम के आकार का होता है। तो उस पर जब राग या फाग या जोगीरा गाए जाते हैं तो मस्ती के रंग छा जाते हैं। तो इस तरह से हमने उर्दू के दो शब्द देखे और तीन शब्द अभी हमने देखे हैं इंग्लिश के। स्क्वर्ट का मतलब पिचकारी मारना, स्क्वर्टर का मतलब पिचकारी, सॉलिड कलर पक्का रंग और स्ट्रॉन्ग कलर का मतलब भी पक्का रंग। अब जैसे वॉल्स डॉब्ड विथ कलर्स, मतलब दीवारें रंग से सराबोर हैं या पुत गई हैं, तो डॉब्ड बोलते हैं, DAUBED। तो वॉल्स, अक्सर हम कहते हैं कि हमारी दीवारें तो देखिए शहर की दीवारें रंगों से पुत गई हैं, लोगों ने इतनी मस्ती की, इतनी होली खेली। तो वॉल्स डॉब्ड विथ कलर्स, दीवारें रंगों से पुत गई हैं। और डोंट कलर माई फेस, आप किसी किसी को कहते हैं कि मेरे चेहरे पे प्लीज़ मत रंग लगाओ, और ऐसी जो नखड़े हैं, ऐसी जो मस्ती है, ऐसा जो आपस का ऐसा नोक झोंक है, वो होली में हमेशा वो मस्ती रहती है कि कोई रंग लगाना नहीं चाहता और हम ज़बरदस्ती उसको पकड़ के रंग लगा देते हैं। तो डोंट कलर माई फेस, अगर आप किसी को कहते हैं या कोई कहता है मुझे प्लीज़ मुझे रंग मत लगाओ, और उसके बावजूद अगर कोई लगा देता है तो रंग पोतने को कहते हैं स्मीयर कलर, मतलब रंग पोतना। ग्रैब हिम एंड स्मीयर कलर ऑन हिज फेस, उसे पकड़ो और उसके चेहरे को रंग से पोत दो। तो इस तरह से हमने कुछ सेंटेंसेस, इंग्लिश के कुछ शब्द और कुछ सेंटेंसेस देखें। पिछले एपिसोड में भी मैंने होली पे कुछ शब्दों की चर्चा की है। आप दोनों एपिसोड अगर देख लेंगे तो आपको इंग्लिश में होली के एहसास को बोलने में दिक्कत नहीं होगी, और साथ में कुछ कविताएं भी, ताकि होली के मुकम्मल एहसास को आप शब्दों में बयां कर पाएँ।
आइए एक कविता और देखते हैं। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की ये कविता है। केसर की कली की पिचकारी, केसर की कली की पिचकारी, पात पात की गात संवारी, राग रंग राग पराग कपोल किए हैं, तरु तरु के तन खोल दिए हैं। ये 4 पंक्तियाँ सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की है, जो अपने शब्दों से होली के पूरे एहसास को बयां कर रहे हैं। और एक कविता है कि बादल आए हैं घिर गुलाल के लाल, बादल आए हैं घिर गुलाल के लाल, कुछ किसी का नहीं किसी को ख्याल। लोग इतनी मस्ती में रहते हैं, डूबे रहते हैं, एक दूसरे को रंग लगाते हैं कि उनको एहसास नहीं होता, बस मस्ती छाई रहती है। तो इस तरह सआदत यार खां लिखते हैं कि बादल आए हैं घिर गुलाल के लाल, कुछ किसी का नहीं किसी को ख्याल। तो ये कुछ पंक्तियाँ, कुछ कविताएं हमने और कुछ इंग्लिश के शब्द आपके सामने रखे हैं। अब एक बार आप इन शब्दों को देख लेंगे, इन सेंटेंसेस को देख लेंगे, तो इंग्लिश में आपको होली को बोलने में दिक्कत नहीं होगी। इस तरह से आप हमारे साथ, अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक भी कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और दोस्तों से शेयर भी कीजिए और कमेंट करके हमारा मार्गदर्शन ज़रूर कीजिए। बहुत बहुत आभार, बहुत धन्यवाद।